दूसरी राउंड की आवाज़ कितनी तेज आ रही है। इतनी तेज आवाज़ आती नहीं थी, चेंज हो गई है आवाज़। बस यही दिक्कत है। कब से आ रही है दिक्कत? ये काफ़ी दिन हो गया, हम्म। 1-2-2.5 महीने से हो गया। 2-2.5 महीने से ऐसी दिक्कत आ रही है। हाँ, पहले कम थी हम्म। तो हमने सोचा हो सकता है भाई कचरा वचड़ा फंसा हो, हम्म। लेकिन अब ज़्यादा लगती है। लोग भी कहते हैं तुम्हारी मशीन में बहुत आवाज़ आती है। जैसे कि दोस्तों आपने कस्टमर के मुखार बिंदु से सुन ही लिया कि वॉशिंग मशीन के अंदर प्रॉब्लम क्या आ रही है। अभी हम लोग जानेंगे इसका प्रॉब्लम क्या है, रूट कॉज ऑफ डिफेक्ट क्या है और हम लोग इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रोफेशनल रिपेयर चैनल। मैं आपका अपना दोस्त संजय। तो चलिए करते हैं वीडियो की आगे की शुरुआत। सबसे पहले हम लोग इस पल थिएटर के कॉमन नट को निकालेंगे। खोलने के बाद जैसे कॉमन नट को हम लोग निकाल लेंगे तो ये हमारा पूरा पल थिएटर जो है ये ओपन हो जाएगा। पल थिएटर ओपन करने के बाद जो है कुछ आवाज़ कभी कभी इस पल थिएटर से भी आती है जब इसका स्लॉट्स कट जाते हैं या इसके रोलर इधर उधर अनबैलेंसिंग हो जाते हैं उसकी वजह से। बट अभी हम लोग एक बार बगैर पल थिएटर के भी चला के चेक करेंगे कि इसके अंदर जो है नॉइस है कि नहीं। ये सब करने के लिए एक बार हम लोग इसके गियर बॉक्स के सापट को भी अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद जो है अभी ये पल थिएटर हमने निकाल लिया है बाहर, और एक बार हम लोग इसको चलाएंगे और चलाने के बाद देखेंगे कि ये नॉइस जो है अभी ख़त्म हुई कि नहीं। इससे हमें ये मालूम चल जाएगा कि ये जो आवाज़ आ रही है वो पल थिएटर से है या गियर बॉक्स से है। दोनों में से किस में है ये जानने के बाद फिर हम लोग आगे की प्रक्रिया को करेंगे। जैसे कि ये आवाज़ अंदर से ही आ रही है। वॉशिंग मशीन हमारी इस तरह से चलती रहेगी और अभी हम लोग जो पीछे का बैक पैनल है उस बैक पैनल को ओपन करेंगे और बैक पैनल को ओपन करने के बाद जो है पीछे की कंडीशंस को हम लोग देखेंगे कि अभी जैसे कि आप देख रहे हो वॉशिंग मशीन हमारी चल रही है, प्लस मेन मोटर जो है गियर बॉक्स को किस तरह से ये घुमाती है क्लॉक और एंटी क्लॉक वाइज। अंदर का जो आप पल थिएटर देखते हो उसका मूवमेंट स्लो होता है, बट इसको हमने अभी निकाल दिया है। अभी जैसे कि आपको लग रहा है कि इसके मोटर के अंदर से भी आवाज़ आ रही है तो मोटर को हम लोग सही कर सकते हैं। मोटर को सही करने के लिए इसके सापट से हो सकता है थोड़ा सा ऑयलिंग कर देंगे तो मोटर जो है हमारा कभी कभी एक ही डायरेक्शन घूमने की वजह से क्लॉक और एंटी क्लॉक थोड़ा सा नॉइस क्रिएट हो सकता है। और ये ज़्यादा जो नॉइस क्रिएट कर रहा है वो कर रहा है ये गियर बॉक्स। तो इस गियर बॉक्स को हम लोग रिप्लेस करने वाले हैं। उसके लिए अभी हम लोग इन 6 नटों को रिमूव कर देंगे। जब ये 6 नट जो इस पे लगे हुए हैं उस नट को निकालने के बाद जैसे हम बाहर की तरफ पुश करेंगे हमारा गियर बॉक्स टोटली ये बाहर आ जाएगा। मोस्टली जो गियर बॉक्स ख़राब होते हैं उसका रीज़न क्या है हमने वीडियो में आगे भी बताया है कि जब भी वॉशिंग मशीन आप यूज़ करें उस टाइम पे कपड़े से एक बीता ज़्यादा आपको पानी फिल करके रखना है जिससे स्मूथली आपके कपड़े एक जगह से दूसरी जगह आपका ट्रेवल करें। क्योंकि ना तो उसके ऊपर पल थिएटर पे प्रेशर पड़ेगा, ना तो गियर बॉक्स के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, ना तो आपकी वॉशिंग मशीन जल्दी ख़राब होगी और लाइट का कंजप्शन भी आपका बहुत कम होगा। अभी नए गियर बॉक्स को हम लोग फिट करेंगे। इस तरह से अभी गियर बॉक्स को हमने लगा दिया है। इसके नट को कनेक्ट करने के बाद स्क्रूज को फिट करने के बाद इसकी पुल्ली को हम लोग इस तरह से कनेक्ट करके, यही ये पुल्ली है, इसके अंदर जो आपका मैकेनिकल चीज़ें लगी है जब भी ये मोटर को घुमाती है यहाँ से तो मोटर जो फुल स्पीड से घुमाती है, लेकिन जो है स्पीड जो है अंदर जो है गियर बॉक्स के अंदर लगे हुए मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट के कनेक्ट से होने की वजह से जो पल थिएटर का आरपीएम है वो कम हो जाता है। तो अभी हमने इसको लगा दिया है, फिर से नए लगा के सब कुछ इसको फिट कर दिया है और अभी हम लोग इसको एक बार चला के देखेंगे कि इसकी नॉइस कम हुई कि नहीं। एक बार बगैर गियर बॉक्स के हम लोग लगाएं, वो पल थिएटर के बगैर लगा के चलाएंगे तो जैसे अभी आप देख रहे हो ये वॉशिंग मशीन जो है जो इसमें इतना ज़्यादा नॉइस था वो नॉइस अभी जो है काफ़ी कम हो गया है। जो कि अभी जो नॉर्मल वॉशिंग मशीन के अंदर जो आवाज़ होनी चाहिए वही आवाज़ जो है अभी आ रही है। और कभी अगर ये थोड़ी सी जो आवाज़ और थोड़ी सी हो रही है वो थोड़ी सी मोटर की वजह से हो रही है, बट इसके अंदर बहुत ज़्यादा कोई इशूज़ नहीं है। और अभी हम लोग इसके पल थिएटर को फिक्स करेंगे, उसके बाद जो एक्चुअल है वो चीज़ें हमें मालूम होने वाली हैं। और इसको फिट करने के लिए जैसे कि अभी ये पल थिएटर को हमें यहाँ पे फिक्स करना है तो इसके लिए पल थिएटर एक बार हमने साइज़ का ले लिया। उसके बाद अभी इसके नीचे का जो वार्सल है वार्सल को फिट करना है। यहाँ पे मिट्टी जो लगी, मिट्टी जो धागे जो रेसे हैं इसको भी हम लोग साफ़ कर लेंगे। और कभी अगर वॉशिंग मशीन के अंदर कुछ अगर दिक्कत रहती है, अगर कॉइन या सिक्के ऐसी चीज़ें फंस गए हैं तो आपको इस तरह से जैसे हमने इसका पल थिएटर को रिमूव किया उस तरह से आप इस पल थिएटर को रिमूव करके पल थिएटर को लगाने से पहले हम लोग वार्सल को अच्छी तरह से उसमें फिक्स कर देंगे। वार्सल एक सेफ्टी का काम करता है कि कभी हम लोग अगर वॉशिंग मशीन के अंदर पानी
जमा करके भी रखते हैं तो थोड़ा सा रोकता है पानी, बट आपको कभी ऐसा नहीं करना। वॉशिंग मशीन यूज़ करते समय आपको यूज़ करना है और पानी निकाल देना। पानी कभी इसके अंदर होल्ड नहीं करना है। होल्ड आप करोगे धीरे धीरे पानी जो है गियर बॉक्स के अंदर जाएगा और गियर बॉक्स बहुत जल्दी खराब हो जाएगा। जैसे कि इसमें आपने देखा गियर बॉक्स बहुत नॉइसी हो गया। इस कंडीशन में क्या होता है, जब भी आप वॉशिंग मशीन के अंदर कपड़े डालें, कपड़े डालने के बाद पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखेंगे तो कपड़े जो है एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल भी करेंगे और कपड़े का जो फोर्स है वो गियर बॉक्स के ऊपर नहीं पड़ेगा, और गियर बॉक्स के ऊपर नहीं पड़ेगा तो गियर बॉक्स खराब भी कम होंगे और उस कंडीशन में आपकी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी बहुत कम होगी। क्योंकि जितना ज़्यादा लोड होगा वॉशिंग मशीन के अंदर, भारी पड़ेगा, कपड़े को घुमाने में जितनी ज़्यादा मेहनत लगेगी उतना ही ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन बढ़ जाएगा। तो अभी हमने पल्सेटर को लगा के टी से हमने इसके नट स्क्रूज को जो है कस दिया, जो कि आपके गियर बॉक्स से सीधा कनेक्ट हुआ और ये स्क्रू जो है वो गियर बॉक्स में कस उठा है और कसने के बाद जो है ये पूरा फिट हो गया। और अभी इसके ऊपर जो इसका कैप होता है वो कैप को हमें लगा देना है। उसके बाद फिर हम लोग इस वॉशिंग मशीन को क्लॉक और एंटी क्लॉकवाइज एक बार ऐसे घुमाएंगे, फिर उसके बाद इसके ऊपर अंदर हम लोग लोड डाल के चेक करेंगे। नॉर्मली जो नॉइस आपने देखा वो तो बगैर लोड के भी आ रही थी, बट एक बार इसके अंदर हम लोग लोड डाल के देखेंगे कि वो नॉइस है वो प्रॉपर ख़त्म हो गई है नहीं, और कस्टमर से इसके बारे में भी पूछेंगे। जैसे कि ये सब करने के बाद हम सबसे पहले क्या करेंगे, पीछे जो जब भी वॉशिंग मशीन आप खोलें तो पीछे का जो हमारा ड्रेन आउट वाला सिस्टम उसको निकाल के एक बार आपको चेक कर लेंगे उसके अंदर कुछ चीज़ें फंसी हैं या नहीं फंसी हैं। वो चीज़ करने के बाद फिर आप वॉशिंग मशीन को आगे का प्रोसेस करें। तो अभी हम लोग इसका ड्रेनेज को भी चेक कर लिया। ड्रेनेज को सही तरीके से फिक्स करने के बाद इसके बैक पैनल को हमें कंप्लीट कर देना है। बैक पैनल को फिक्स करने के बाद फिर इसके अंदर वॉशिंग मशीन के अंदर हम लोग कपड़े डालेंगे। फिर उसके बाद देखेंगे कि वॉशिंग मशीन के अंदर जो नॉइस की प्रॉब्लम थी, जो मैडम नॉइस की प्रॉब्लम बता रही थी, वो प्रॉब्लम उनकी रिजॉल्व हो गई नहीं। ये सब जो है जैसे उनकी मुखार बिंदु से हमने इसके पहले बताया उन्हें कि ये प्रॉब्लम थी, वही उनके मुंह से ही हम लोग सुनेंगे कि प्रॉब्लम उनकी अभी रिजॉल्व हो गई है कि नहीं। तो बैक पैनल जैसे हमने लगा लिया, इस तरह से जो स्लॉट्स बने हैं, जब भी बैक पैनल हमें लगाना है तो इसमें स्लॉट्स जो है इस स्लॉट्स में ऐसे फंसा के नीचे की साइड जैसे हम लोग प्रेस करेंगे ये हमारा बैक पैनल जो है अच्छी तरह से कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट करने के बाद इसमें हम लोग मशीन के द्वारा जो है हमारे पास तो वो मशीन से हम लोग इसके स्क्रूज को कस लेंगे। और अभी वो समय आ गया है कि अब वॉशिंग मशीन की फाइनल टेस्टिंग के लिए तो डाल दो वजन, तो वजन रहेगा तो बिना पानी के पानी के बिना आवाज़ कम तो है, कम हो गया ना। कम है।